हेलो आर्यन फैमिली। तो आप सब कैसे हैं? आज का जो ब्लॉग है वो है हिंदी में। और ये बहुत पहले कोई मुझे रिक्वेस्ट किए हुए थे, तो उसी रिक्वेस्ट के ऊपर मैं आज एक वीडियो बनाने वाली हूँ जो है कि स्नीजिंग चैलेंज। ये बहुत ही फन होने वाला है। तो गाइस, इस टाइप का जो चैलेंज है वो तो मैं बहुत एक्चुअली करती नहीं हूँ, लेकिन आज मैं कर रही हूँ। और जो मैं बोल रही हूँ हिंदी में ही बोल रही हूँ। इसके पहले का जो भी वीडियोज़ है वो बांग्ला में ही मैं करती हूँ, डेली ब्लॉग का जो है। तो गाइस, मेरा ब्लॉग जो है वो आते रहता है। अभी तो फ़िलहाल 75 हार्ट चैलेंज में कर रही हूँ, तो प्लीज़ उसे भी वॉच कीजिएगा, मैं आई बटन में दे दूँगी। एंड आज का जो चैलेंज है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। और लास्ट में एक बहुत ही ट्विस्ट है, प्लीज़ उसे वॉच कीजिएगा। और मैं अभी स्टार्ट करने वाली हूँ स्नीजिंग चैलेंज। अब मुझे नहीं पता है कितना देर तक मैं स्नीज कर सकती हूँ, मैं करूँगी, मुझे नहीं पता। तो ये बहुत ज़्यादा ट्रेंड में अभी चल रहा है, मतलब चल रहा था। मैं हमेशा एक बहुत बुरी आदत है, कोई भी ट्रेंड जब ख़त्म हो जाता है ना, तभी मैं करती हूँ। जब ट्रेंड होता है तभी सब कोई करता है। वन बाय वन सबका वीडियो मैं देखती रहती हूँ, लेकिन मैं ही चुपचाप बैठ रहती हूँ, मैंने करती ही नहीं हूँ। अच्छा, तो चलो लेट्स स्टार्ट टुडे स्नीजिंग चैलेंज। मुझे बहुत डर लग रहा है क्योंकि मैं बहुत ज़ोर से छींकती हूँ और मेरा बेटा भी सो रहा है, पता नहीं क्या होगा। चलो इसी से स्नीज करती हूँ। कुछ हो नहीं रहा, नाक बस सुसुला रहा। चलो एक और हाँ, नाक से अगर कुछ निकल गया तो मेरा जिम्मेदारी नहीं, आपका। 2,000 years later. एक भी स्नीज नहीं आया अभी तक। ऐसे दिन में जब खाना बनाते रहते हैं या फिर कुछ भी काम करते रहते हैं, उस टाइम हैचो हैचो करते रहते हैं, और अभी मुझे कुछ भी नहीं हो रहा है। करके नहीं पड़ रहा, क्या करे। नहीं हो रहा है, मैं क्या करूँ। रुक जाओ तनिक, चलो इससे एक बार ट्राई करते हैं। गाइस, इसे कभी भी घर पे ट्राई मत करना। ये मैं पहले से बता दूँ, प्लीज़ डोंट ट्राई एट योर होम। मैं बस ट्राई कर रही हूँ। नहीं हो रहा है, थोड़ा गुस्सा आ रहा है, स्नीज नहीं हो रहा है। ऐसे नाक में किसी के नाक में कुछ भी घुसा दो और स्नीज नहीं होगा। मैं क्या एलियन हूँ क्या, ऊपर से आई हूँ जो मुझे स्नीज नहीं आ रहा है। करके ही रहेंगे स्नीज आज। चलो फिर से अपने बाल से ट्राई करो एक बार। ए, ए, ए। अपने बाल से ट्राई करती हूँ।
देखो नाके में नहीं घुस रहा। आते आते रुक गया स्नीच, लेकिन इससे कम बन रहा है। एक और बार ट्राई करते हैं। छी, कितना गंदा वाला छी या। So funny. ये सुपर था। दो बार। चलो फाइनली मैं स्नीच कर पाई खुद से। चलो 5 टाइम्स मैं स्नीच करूँगी और लास्ट वाला रहेगा ट्विस्ट। ओके, और मुझे बताना कमेंट में कि एक्चुअल में क्या था वो ट्विस्ट। ओके, खुश हो गया। छी नहीं, कुछ नहीं था। नहीं हो रहा है। चलो ट्विस्ट खत्म, कोई ट्विस्ट नहीं रहा। चलो जनता माफ नहीं करेगी। कोई बात नहीं, फिर भी मैं एक बार जो है स्नीच होल्ड की स्नीचिंग चैलेंज में मैं 2 बार स्नीच कर पाई, बाकी एक और भी बार स्नीच नहीं होया, मतलब होया क्या बोल रही हूँ मैं, कुछ भी ये नाम शना पकड़े। तो गाइस, आज का ये चैलेंज एंड ये वीडियो कैसा लगा मुझे बताएं, ज़रूर कमेंट करें। और आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट कुछ और वीडियो में लाऊंगी। तब तक के लिए टाटा, बाय बाय, गुड नाइट। एंड मेरा वीडियो अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब एंड कमेंट्स ज़रूर से ज़रूर कीजिए। ओके, टाटा। वाह दीदी, वाह दीदी। नहीं नहीं